दोस्तों, आप रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज तो हर दिन यूज करते हो, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि फ्रिज का निर्माण कब हुआ और इसके इन्वेंशन से पहले लोग फूड किसमें स्टोर करते थे? तो आइए जानते हैं। दरअसल 19वीं शताब्दी की बात है कि जब फ्रिज नहीं था तब लोग फूड को स्टोर करने के लिए बड़े बॉक्सेस का यूज करते थे जो आइस ब्लॉक से भरे हुए होते थे। सबसे पहला इलेक्ट्रिक फ्रिज 1913 में लॉन्च हुआ, जिसका नाम डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक फ्रिज था और उसे डोमेरी नाम से जाना जाता था। वह फ्रिज बहुत बड़े आकार का था और दूसरे विश्व युद्ध के बाद वो बहुत फेमस हुआ था।